हितेश जी आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी जरा ध्यान से सुनिएगा। बहुत ही प्यार से लिखे शायरी को जी। चलिए फिर शायरी स्टार्ट करते हैं। हितेश जी, घायल करके मुझे उनसे पूछा कि घायल करके मुझे उसने पूछा करोगे क्या फिर मोहब्बत मुझसे। हितेश जी, लहू लहू था दिल मेरा यह मगर कि लहू लहू था दिल मेरा यह मगर उन्होंने कहा बेइंतहा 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 बेइंतहा। आप चाहे जो भी करो हम आपसे उतनी ही मोहब्बत करते हैं जितना कि आज करते हैं। बस फर्क सिर्फ इतना रहेगा कि